ये हुंडई का वरना गाड़ी है। इसमें क्या हो रहा है, इसमें इसका जो ये ओवीडी आता है इसका, ये इसका ये मैं इधर कनेक्टर लगाया हुआ है, देख सकते हो। तो इसमें क्या है ना, जिसमें पावर लाइट आना चाहिए ना, वो नहीं आ रहा है। इसको स्कैन करना था, गाड़ी में प्रॉब्लम था पिकअप का, और थोड़ा मिसिंग करा था गाड़ी। तो अभी मैंने इसका ये जो ओवीडी लगाया, तो ये इसका वर्किंग नहीं कर रहा है। तो अभी इसको देखेंगे क्या दिक्कत है इसमें। पहले तो इसके वोल्टेज इसमें चेक करेंगे। ये पकड़ो जरा आर्थिंग में, ग्राउंड में पकड़ो जरा, हाँ इंजिस में पकड़ो, ठीक। इसमें 9 वोल्ट अपने को मिल रहा है। ग्राउंड है, ये भी ग्राउंड है। इसमें ये देख सकते हैं, ये 3 कनेक्टर जो है ग्राउंड है, 1 2 3। और ये इसमें पकड़ो, 2.5 वोल्ट आ रहा है इसमें, और इसमें 9 वोल्ट के आसपास आ रहा है, इसमें 2.5 वोल्ट। और ये वाले कनेक्टर में 10 वोल्ट के आसपास आ रहा है। 1 मिनट, पकड़ो। तो इसमें देख सकते हैं, इसमें क्या हो रहा है, कनेक्टर में कंटिन्यू इसमें इग्निशन उनके, इसमें डायरेक्ट करंट आता है। इसमें 1 नंबर कनेक्टर में 12 वोल्ट रहता है आसपास। तो अभी देख सकते हैं, इसमें ये अप डाउन हो रहा है। ये देख सकते हैं, अभी इसमें दिखा रहा था, अभी ये करंट इसका डाउन हो गया। ये इसमें जो वोल्टेज आ रहा था अभी, ये नहीं आ रहा है। अभी देखो ये वोल्टेज आ रहा है। इसमें क्या हो रहा है, इसका लूज कनेक्शन हो रहा है, इसके लिए अपना ये काम नहीं कर रहा है। अभी इसको निकाल के दिखाता हूँ, ये इसका ओवीडी लगा के कपड़ा हटाता हूँ इसका। ये देख सकते हैं, इसमें कोई पावर नहीं आ रहा है, ये लगा हुआ है ये। फिर इसको वापस से चेक करता हूँ, इसके मल्टीमीटर से इसको निकाल के। इसमें देख सकते हैं, अपने को मल्टीमीटर में दिखा रहा है वोल्टेज, पर इसका डिवाइस लगाने पे डिवाइस अपना ये ऑन नहीं हो रहा है पावर का। अभी ये कनेक्शन नहीं जा रहा, अभी ये बराबर दिखा रहा है ना। एक बार वापस से लगा के चेक करता हूँ। आया क्या पावर? नहीं आया, नहीं वर्किंग नहीं कर रहा है, ये देख सकते हैं। इसका मैं सबसे पहले इसका फ्यूज चेक करूँगा। पकड़ के रखो जरा, किधर गया कवर, किधर इसका? ये ऐसा है ना, ऐसा है। पंद्रह का है इसका ना। ब्रेक का जो स्विच होता है ना, उससे इसका कनेक्शन रहता है, तो डायरेक्ट आता है। तो ये 15 नंबर का आप इधर देख सकते हो, ये स्टॉप लैम्प 15 एम्पीयर का आ रहा है। ये 15 नंबर का जो है, ये फ्यूज है। ये ब्रेक से इसका कनेक्शन रहता है, डायरेक्ट आता है इसमें 12 वोल्ट 1 नंबर पिन में ये। तो अभी इसका ये 15 नंबर का ये वाला फ्यूज है। ये ऊपर से सेकंड लाइन है, 1 2 3 4 चौथा नंबर। इसमें एक तो खाली है, इसको भी निकालेंगे।
ये इसका फ्यूज़ है। अच्छा, ये अंदर से डैमेज है। यूनिट इधर से देख सकते हो, ये इंटरनली अंदर से डैमेज है। ये देख सकते हो। तो मैं इसका कवर निकालता हूँ फिर दिखाता हूँ। पकड़ो कैमरा, पकड़ो ज़रा। के अंदर इसका ये फ्यूज़ जो है ना, फ्यूज़ ये उड़ गया है, मतलब ऐसा हल्का सा लूज़ कॉन्टेक्ट हो रहा था। इसके लिए अपने को मल्टीमीटर में वोल्टेज शो कर रहा था, पर ये इसको लगाने पे इसका लोड नहीं ले रहा था ये इसका। तो इसको भी हम दूसरा फ्यूज़ डालेंगे। ये है तो सेम है, थोड़ा लॉन्ग है साइज़ में, बाकी वही सेम भी है। तो इधर देख सकते हैं, इधर पे आता है ये फ्यूज़, ये वाला। तो ये फ्यूज़ भी हमने लगा दिया, ये देख सकते हो, ये 15 एम्पेयर का। तो अभी इसका ये ओवीडी लगाएंगे। ये देख सकते हैं अपना, अभी ये पावर आ गया इसमें, पहले ये नहीं आ रहा था। तो ये देख सकते हैं, ये वापस मैंने इसको रिमूव किया, ये गया। अब ये पावर इसका, ये देख सकते हैं वापस से आया। तो जब अपना भी ये वर्किंग करने लगा है, तो अब इसको अपने स्कैन करके चेक करेंगे इसमें क्या इशू है। इसमें दो होता है कैन, एक होता है कैन, इसमें देख सकते हैं। एक रहता है इसमें जो 2.5 वोल्ट आएगा या 2.5 वोल्ट के अंदर रहेगा या 5 वोल्ट के अंदर। एक कैन हाई, एक कैन लो होता है इसके अंदर। बाकी इसमें ग्राउंड रहता है, इसमें 3 ग्राउंड रहता है, 1 2 3। एक में 9 वोल्ट के आसपास आएगा, इसमें भी 10-11 वोल्ट के आसपास आएगा, जो आ नहीं रहा था इसमें। और 2 में 2.5 या 3 वोल्ट के आसपास आता है, 2 वोल्ट 2.5 वोल्ट के आसपास आता है, ऐसा है इसमें। ऐसे एक बार आपको दिखाता हूँ मैं इसमें वोल्टेज चेक करा के। ओ राजेश, तो इधर पे अभी देखो, ये मैंने ग्राउंड इधर पे दे दिया है इसको, बराबर पकड़ के रखो। तो इधर देख सकते हैं, एक मिनट इसका लाइट ऑन करता हूँ, फ्लैश लाइट। ये 3 नंबर वायर में डैशबोर्ड में देखिए चरस है। तो इधर देख सकते हो, ये इसके बराबर लगाओ, नहीं लगा है। बराबर लगाओ, नहीं लगा हुआ। ये से पकड़ो, लगाए, लगा दिया ना। इधर देख, इसमें ग्राउंड आ रहा है, ये माइनस होके जा रहा है ना, ये भी देख सकते हैं। देखो ये माइनस होके गया ना मीटर में, ये ग्राउंड है ये इसका। ये देखो, ये ग्राउंड है, ये भी ग्राउंड है, ये भी इसका ग्राउंड है। इसमें देखो ये 2.6 के आसपास वोल्टेज आ रहा है अपने को। और फिर ये 1 नंबर में चेक करेंगे, इसमें अपने को पहले करंट नहीं आ रहा था 1 नंबर वाले में। अब इसमें अपने को कितना करंट मिल रहा है, इसमें 11 वोल्ट यानी 12 वोल्ट के आसपास आता है इसमें करंट। तो ये डायरेक्ट रहता है, तो अपने को ये इसका वोल्टेज नहीं आ रहा था। तो अभी हमने ये फ्यूज़ डाला, ये वाला 15 एम्पेयर का। और ये सेकंड में इसमें 2 वोल्ट के आसपास आ रहा है। तो ये कैन लो है, कैन हाई है, ये 2 ये कैन हाई है और ये कैन लो है।
ये दोनों, ये कैन हाई है, कैन लो का है, और ये इसमें 8 वोल्ट के आसपास आ रहा है।